Hello learners, welcome to your favorite digital learning platform Unfold You. I am Virendra Singh, your physics mentor, and today we are going to start with modern physics. Now in your textbook, modern physics contains 3 topics, basically 3 chapters, और ये तीनों chapters बहुत ही simple है. I would rather recommend you to go through these chapters very carefully because ये बहुत ही scoring part होता है. In your school as well as in competition, ये तीनों चैप्टर्स बहुत ही स्कोरिंग माने जाते हैं, राइट? और एक और खास बात इन चैप्टर्स की क्या है कि ये तीनों चैप्टर्स आप कहीं ना कहीं केमिस्ट्री में पढ़ चुके हो. ऑलमोस्ट 60 to 70% चीजें इसमें आप केमिस्ट्री में पढ़ चुके हो. वही चीजें हम दोबारा देखेंगे बट फ्रॉम फिजिक्स पॉइंट ऑफ व्यू, राइट? सो इट इज गोइंग टू बी वेरी इजी. बहुत ही स्कोरिंग टॉपिक है, राइट? सो विद दिस नोट लेट्स स्टार्ट आवर डिस्कशन. और सबसे पहले समझते हैं एक फिनोमेना बहुत ही इंटरेस्टिंग, दैट इज फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, राइट? बट फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट समझने से पहले हमें समझना होगा व्हाट आर फ्री इलेक्ट्रॉन्स. ऑल्दो वी हैव सीन सेम थिंग इन करंट इलेक्ट्रिसिटी. वहां हमने देखा था कि जो करंट कंडक्शन है इट टेक्स प्लेस बिकॉज ऑफ फ्री इलेक्ट्रॉन्स. जो मेटल्स है, मेटल्स के अंदर क्या होते हैं? आपके पास फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, और ये फ्री इलेक्ट्रॉन्स, इनको हम फ्री इलेक्ट्रॉन्स क्यों कहते हैं? बिकॉज दे आर फ्री टू मूव, राइट? तो ये फ्री इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं ये जब मूव करते हैं तो करंट कंडक्शन होती है. अब ये फ्री इलेक्ट्रॉन्स एक और बहुत ही इंटरेस्टिंग फिनोमेना शो करते हैं, एंड दैट इज फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, राइट? सो अब समझते हैं. लेट्स अंडरस्टैंड द डेफिनेशन ऑफ फ्री इलेक्ट्रॉन्स. इट सेज इन मेटल्स इलेक्ट्रॉन्स इन द आउटरमोस्ट शेल आर लूजली बाउंड एंड आर फ्री टू मूव थ्रू आउट द लैटिस, राइट? कि जो लूजली बाउंड इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वैलेंस शेल, दे आर फ्री टू मूव, राइट? तो ये इलेक्ट्रॉन्स होते हैं इन्हें हम कहते हैं फ्री इलेक्ट्रॉन्स. व्हाई दे आर कॉल्ड फ्री इलेक्ट्रॉन्स? बिकॉज दे आर फ्री टू मूव, राइट? एज सिंपल एज दैट. नाउ अब हमने केमिस्ट्री में देखा है कि मान लीजिए मेरे पास अगर एक मेटल सरफेस है लाइक दिस, और इस मेटल सरफेस को अगर मैं एक एनर्जी दूं, राइट? इसको मैं एक एनर्जी दे रहा हूं, एंड इन पर्टिकुलरली दिस एनर्जी इज इन फॉर्म ऑफ लाइट. मैं इसको लाइट एनर्जी दे रहा हूं. अब ये लाइट एनर्जी इस मेटल के ऊपर फॉल करेगी, और ये जो लाइट आएगी, इस लाइट के पास अपनी एक एनर्जी होगी. वी विल डिस्कस इट लेटर. तो ये एनर्जी ये मेटल सरफेस एब्जॉर्ब कर लेगा. अब जो एनर्जी इस मेटल सरफेस ने एब्जॉर्ब की है, ये एनर्जी कहां जाएगी? अल्टीमेटली ये एनर्जी मेटल के अंदर जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो एब्जॉर्ब करेंगे, राइट? अब जो हमारे पास फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं, जो आउटर वैलेंस शेल में जो हमारे पास फ्री इलेक्ट्रॉन्स है, जो लूजली बाउंड है, वो इस एनर्जी को एब्जॉर्ब करेंगे. और जब वो इस एनर्जी को एब्जॉर्ब करेंगे तो क्या होगा? हमें पता है जब भी एक इलेक्ट्रॉन एनर्जी एब्जॉर्ब करता है तो वो हायर एनर्जी स्टेट में चला जाता है. अब यहां पे बिकॉज वो आउटर शेल में तो और कहां जाएंगे? They will come out of the surface, right? So it has been observed कि जब एक मेटल के ऊपर मैं अगर लाइट इंसिडेंट करता हूं एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी की या एक पर्टिकुलर वेवलेंथ की, तो इस मेटल सरफेस से इलेक्ट्रॉन्स बाहर आ जाते हैं, राइट? अब ये जो बाहर आने, इलेक्ट्रॉन्स के बाहर आने का फिनोमेना, दिस इज कॉल्ड एमिशन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स और इलेक्ट्रॉन एमिशन, राइट? अब ये जो मेटल है, अब फिर एक क्वेश्चन आता है कि इस मेटल को कितनी एनर्जी दी जाए कि इससे इलेक्ट्रॉन्स बाहर आ जाए. तो इसकी एक पर्टिकुलर वैल्यू होती है, राइट? हर मेटल की अपनी एक पर्टिकुलर वैल्यू होती है कि कितनी एनर्जी उसको चाहिए सच दैट इलेक्ट्रॉन्स बाहर आ जाए. दैट वैल्यू ऑफ एनर्जी इज कॉल्ड वर्क फंक्शन ऑफ दिस मेटल. इस एनर्जी को हम बोलते हैं वर्क फंक्शन, राइट? This is called work function. That means अगर इस मेटल को मैं एनर्जी दूं मोर देन वर्क फंक्शन, मोर देन और इक्वल टू इट्स वर्क फंक्शन, तो यहां से इलेक्ट्रॉन एमिशन हो जाएगा. बट अगर जो एनर्जी इसको मैं इंसिडेंट कर रहा हूं यहां से वो वर्क फंक्शन से कम है, देन इन दैट केस देयर विल बी नो एमिशन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स. That means for emission to take place,
the energy which I have to incident on this metal surface must be either greater than or equal to its work function. Right? तो फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन होने के लिए जो मिनिमम एनर्जी मुझे देनी होती है, दैट एनर्जी शुड बी ईदर ग्रेटर देन और इक्वल टू वर्क फंक्शन ऑफ दिस मेटल. और वर्क फंक्शन क्या था? मिनिमम एनर्जी विच इज रिक्वायर्ड बाय दिस मेटल फॉर एमिशन टू टेक प्लेस, इलेक्ट्रॉन एमिशन टू टेक प्लेस इज वर्क फंक्शन. राइट? सो आई होप आपको एक बेसिक आइडिया लग गया होगा फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन का. राइट? नाउ अब जरा इसे देखते हैं. द मिनिमम अमाउंट ऑफ एनर्जी रिक्वायर्ड by an electron to just escape from metal surface is called work function. Right? Work function क्या है? Minimum amount of energy required by an electron to jump out of the surface of of metal is called work function. Right? अब ये बहुत इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है. Right? So आगे चलते हैं. Then next thing is the phenomena of emission of electrons from metal surface is called electron emission. ये हम समझ चुके हैं कि जब भी एक मेटल को एनर्जी देते हैं तो वो एनर्जी मेटल एब्जॉर्ब करता है. रादर आई वुड से कि वो एनर्जी इलेक्ट्रॉन एब्जॉर्ब करता है. जो फ्री इलेक्ट्रॉन है वो एनर्जी एब्जॉर्ब करके वो अपना एनर्जी कंटेंट बढ़ा लेता है एंड इट कम्स आउट ऑफ द सरफेस एंड दैट फिनोमेना इज कॉल्ड इलेक्ट्रॉन एमिशन. नाउ फॉर सक्सेसफुल इलेक्ट्रॉन एमिशन टू टेक प्लेस, sufficient amount of energy greater than work function of metal is needed to incident on the surface. That means emission, for successful emission to take place, जो incident energy है, it should be either greater than or equal to work function of the metal. मेटल के वर्क फंक्शन के इक्वल होनी चाहिए या उससे ज्यादा होनी चाहिए. राइट? सो जो एनर्जी हम इंसिडेंट कर रहे हैं, इट शुड बी इधर ग्रेटर देन और इक्वल टू वर्क फंक्शन. राइट? नाउ नेक्स्ट इज लेट्स टॉक अबाउट द क्वांटम थ्योरी ऑफ लाइट. अब देखिए क्वांटम थ्योरी ऑफ लाइट क्या कहती है. क्वांटम थ्योरी ऑफ लाइट सेज कि हमारे पास जो लाइट है, इट कैरीज एनर्जी इन फॉर्म ऑफ पैकेट्स, और वो पैकेट्स क्या होते हैं? फोटॉन्स. राइट? दैट मीन्स जो आपके पास लाइट है, लाइट कैरीज एनर्जी इन फॉर्म ऑफ पैकेट्स ऑफ एनर्जी कॉल्ड फोटॉन्स. राइट? अब ये जो फोटॉन्स होते हैं, दैट मीन्स हमारे पास ये फोटॉन्स क्या है? पैकेट्स ऑफ एनर्जी है. दैट मीन्स हर पैकेट के पास एक अपनी एक पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ एनर्जी है. राइट? ये होता है फोटोन. राइट? नाउ अ पैकेट और बंडल ऑफ एनर्जी इज कॉल्ड अ फोटोन. अ पैकेट और बंडल ऑफ एनर्जी इज कॉल्ड अ फोटोन. राइट? नाउ अब ये जो एक फोटोन होता है, हर फोटोन के पास मैंने बताया अभी एक एनर्जी होती है. एंड व्हाट इज द मैथमेटिकल एक्सप्रेशन फॉर दैट? मैथमेटिकल एक्सप्रेशन इज energy of photon E is equal to hc by lambda. h हमारा Planck's constant, c is the speed of light and lambda is what? Lambda is wavelength of incident light. जो हमारी लाइट है उसकी wavelength. अब इसे हम ऐसे भी लिख सकते हैं hf, और it is also written as h nu. फ्रीक्वेंसी के लिए इंटरचेंजेबली वी कैन यूज इधर f और nu. जो भी आप कंफर्टेबल हो वो आप यूज कर सकते हैं. राइट? वी कैन यूज एफ एज वेल और वी कैन यूज न्यू. राइट? सो हर फोटोन की एक एनर्जी होती है एंड दैट इज गिवन बाय दिस फॉर्मूला. राइट? वेयर जो h है इज प्लैंक्स कांस्टेंट, द न्यू इज द फ्रीक्वेंसी ऑफ रेडिएशन, c इज द स्पीड ऑफ लाइट एंड लैम्डा इज द वेवलेंथ. राइट? अब आपको एग्जाम में ये बहुत कॉमनली आता है. राइट? अब देखते हैं, इसे समझते हैं जरा एक इलस्ट्रेशन के साथ. राइट? लेट्स टेक अप अ इलस्ट्रेशन व्हिच सेज व्हाट इज द एनर्जी इन इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऑफ अ फोटोन ऑफ वेवलेंथ 12400 एंगस्ट्रॉम. अब देखिए, अभी हमने देखा एनर्जी क्या होती है? एनर्जी इज hc by lambda. हमें क्या दिया गया है? हमें दिया गया है जो हमारी इंसिडेंट लाइट है उसकी वेवलेंथ. दैट मीन्स हमें लैम्डा गिवन है. अगर लैम्डा गिवन है, वी नो h, इट इज अ कांस्टेंट प्लैंक्स वैल्यू, इसकी वैल्यू हमें पता है. वी नो c, स्पीड ऑफ लाइट, इसकी वैल्यू हमें पता है. वी नो ऑल दीज थ्री थिंग्स, वी कैन कैलकुलेट e.
बट द थिंग इज वी हैव टू बी स्मार्ट, हमें स्मार्टली चीज़ों को डील करना है. सो एज अ जनरल फॉर्मूला आई एम गिविंग यू अ स्टैंडर्ड फॉर्मूला विच सेज energy in electron volt is equal to the value of this Hc after substituting all the values is 12400 upon lambda in angstrom. That means if you substitute lambda in angstrom and divide it by 12400, what you will get? You will get energy in electron volts. So I recommend you to directly use this formula instead of substituting the values of H and C again and again, because you will get a number of questions based on this thing. At a number of places you have to find energy where lambda is given to you. In those cases, directly use this formula, but always keep in mind that lambda you have to take in angstrom. And what is angstrom? 10 raised to the power minus 10 meters. Right? Lambda always and always you have to consider in angstrom, and the energy will be in electron volt. In modern physics, most of the time we are going to deal with energies in electron volt, right? Therefore, you must remember this formula, and this formula is very helpful even in chemistry as well. You can use there as well, right? So, be comfortable with this formula and remember it rather, 12400 upon lambda in angstrom. So, let's come back to the question. It says, आपको energy निकालनी है जब आपको वेवलेंथ गिवन है. डायरेक्टली वी विल यूज दिस फॉर्मूला. इट इज 12400 अपॉन, कोइंसिडेंटली हियर वेवलेंथ इज आल्सो 12400 and it is in angstrom only. We need not to convert it. Sometimes they will give you in nanometers. If it is given in nanometers, तो आपको क्या करना है? आपको उसे कन्वर्ट करना है एंगस्ट्रॉम में, राइट? ये आपको ध्यान रखना है. तो यहां पे अगर हम देखें बोथ आर इक्वल, सो हमें एनर्जी मिल जाएगी कितनी? 1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट. दैट मीन्स जो आपके पास इंसिडेंट लाइट है उसकी कितनी एनर्जी है? 1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट. जब वो किस वेवलेंथ की है? 12400 एंगस्ट्रॉम, राइट? सो यू मस्ट रिमेंबर दिस फॉर्मूला. दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर्मूला, राइट? मार्क माई वर्ड्स, इट विल बी वेरी हेल्पफुल टू यू, राइट? नाउ लेट्स सी नाउ फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट. अब देखिए फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट क्या है. फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट हमने सारा डिस्कस कर चुके हैं. सो लेट्स रिवाइज इट रादर. मान लीजिए मेरे पास एक मेटल सरफेस है और इस मेटल सरफेस के ऊपर मैंने एक लाइट इंसिडेंट की. दिस टाइम जो मैं एनर्जी इसके ऊपर इंसिडेंट कर रहा हूं मेटल के ऊपर, दैट इज बेसिकली लाइट एनर्जी, राइट? ये हमारे पास एक मेटल है और मेटल के ऊपर मैं एनर्जी इंसिडेंट कर रहा हूं इन फॉर्म ऑफ लाइट, राइट? लाइट की फॉर्म में इंसिडेंट कर रहा हूं. हमें पता है व्हाट विल हैपन. अब ये एनर्जी, लाइट एनर्जी जो होगी, ये किस फॉर्म में होती है? इसके पास एनर्जी किस फॉर्म में होती है? पैकेट्स में. बेसिकली यहां पे मैं एक फोटोन, एक नहीं बहुत सारे फोटोन्स, बेसिकली यहां फोटोन्स दे रहा हूं इस मेटल को. फोटोन्स आर पैकेट्स ऑफ एनर्जी और हर पैकेट की एनर्जी क्या है? Hc बाय लैम्डा, राइट? तो ऐसे पैकेट्स ऑफ एनर्जी जिसकी वैल्यू है Hc बाय लैम्डा, वो इस सरफेस को हम दे रहे हैं. अब क्या होगा? मान लीजिए यहां एक इलेक्ट्रॉन था इसके अंदर. उस इलेक्ट्रॉन ने एक फोटोन को एब्सॉर्ब किया. हर इलेक्ट्रॉन एक फोटोन कंप्लीटली एब्सॉर्ब करता है, ये याद रखिएगा. हम आगे इस पे डिटेल में बात करेंगे, बट टिल नाउ सिर्फ आप इतना याद रखिए कि जब यहां से ये जो लाइट आ रही है इसमें बहुत सारे फोटोन्स हैं, राइट? हर इलेक्ट्रॉन एक फोटोन कंप्लीटली एब्सॉर्ब करता है. ऐसा नहीं होता कि आधा फोटोन यूज कर लिया या क्वार्टर फोटोन यूज किया. नो, कंप्लीट फोटोन विल बी एब्सॉर्ब्ड बाय अ इलेक्ट्रॉन. ये वन ऑन वन चीज होती है कि हर इलेक्ट्रॉन एक फोटोन एब्सॉर्ब करेगा. यहां से फोटोन्स आए, इस इलेक्ट्रॉन ने एब्सॉर्ब किया, इसकी एनर्जी इंक्रीज हुई. व्हाट विल हैपन? इट विल कम आउट ऑफ दिस सरफेस. ये सरफेस से बाहर आ जाएगा और सरफेस से बाहर आ जाएगा तो ये क्या कहलाएगा? ये कहलाएगा फोटो इलेक्ट्रॉन, राइट? इसे हम क्या कहेंगे? फोटो इलेक्ट्रॉन. वाई फोटो इलेक्ट्रॉन? बिकॉज ये हमारा लाइट एनर्जी के कारण बाहर आया. एंड दिस फिनोमिना इज कॉल्ड फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, राइट? अब सोचिए, अब एक इलेक्ट्रॉन मेटल से बाहर आ रहा है
अगर ये इलेक्ट्रॉन मूव करने लगे तो व्हाट विल हैपन? इट विल गिव राइज टू अ करंट एंड दैट करंट इज कॉल्ड फोटो करंट। जो फोटो इलेक्ट्रॉन के कारण जो करंट आया उस करंट को हम कहते हैं फोटो करंट, राइट? इसे हम कहेंगे फोटो करंट। सो ये होता है हमारा फिनोमेना फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, राइट? ऑल्दो अभी हम इसका एक्सपेरिमेंटल सेटअप और डिटेल में डिस्कस करेंगे, बट एज अ थीम दिस इज व्हाट फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट इज, राइट? नाउ अब जरा इसे एग्जैक्ट डेफिनेशंस के साथ देखते हैं। सी, द फिनोमेना ऑफ एमिशन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स फ्रॉम मेनली मेटल सर्फेसेस एक्सपोज टू लाइट एनर्जी, दिस इज इंपॉर्टेंट, लाइट एनर्जी ओनली, तभी हम इसको फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट कहते हैं, बिकॉज वी आर इंसिडेंटिंग लाइट एनर्जी, राइट, of suitable frequency is known as photoelectric effect. Why suitable frequency? Because we know photoelectric effect will take place if and only if incident energy is greater than work function of metal. अगर हमारी जो इंसिडेंट एनर्जी है वो वर्क फंक्शन से कम होगी तो क्या होगा? तो देयर विल बी नो इलेक्ट्रॉन एमिशन. इलेक्ट्रॉन एमिशन विल टेक प्लेस इफ एंड ओनली इफ इंसिडेंट एनर्जी इज ग्रेटर देन वर्क फंक्शन, राइट? नाउ next, the electrons emitted by this effect are called photoelectrons, right? The electrons emitted by this effect are called photoelectrons. उन्हें हम क्या कहते हैं? photoelectrons. Is it clear? Right. So ये सभी चीजें वही हैं जो हमने अभी डिस्कस की, photoelectrons. And the current constituted by photoelectrons is known as photoelectric current, right? We have discussed all these things. Is it clear? तो ये बेसिकली हमारा फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट है. नाउ नेक्स्ट इज एक्सपेरिमेंटल सेटअप टू स्टडी फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट. नाउ लेट्स डिस्कस कि जो हमारा एक्सपेरिमेंटल सेटअप होता है इसका वो कैसा होता है. लेट्स सी. सबसे पहले हम एक ट्यूब इस तरह से लेते हैं और इस ट्यूब में हमारे पास यहाँ पे एक ओपनिंग होती है. ओपनिंग किस लिए? ताकि यहाँ से हम एनर्जी को इंसिडेंट कर सके, लाइट एनर्जी को इंसिडेंट कर सके, राइट? अब यहाँ पे हम मेटल प्लेट लेते हैं, दिस इज द मेटल प्लेट, और इस मेटल प्लेट को हम कैथोड का नाम दे देते हैं और C, वी डिनोट इट विद लेटर C, राइट? और कॉरस्पॉन्डिंगली हम यहां पे एक एनोड बना देते हैं एंड वी नेम इट एज A. ये दोनों मेटल प्लेट्स हैं, C एंड A बोथ आर मेटल प्लेट्स, राइट? नाउ नेक्स्ट थिंग इज वी कनेक्ट दिस एनोड एंड कैथोड विद अ बैटरी. हम इसको एक बैटरी से कनेक्ट करते हैं इन सच अ वे, ये बहुत ध्यान से देखना, पोलैरिटी, बिकॉज इसकी बड़ी एक इंपॉर्टेंस होती है. हम आगे जाके देखेंगे क्या इंपॉर्टेंस है. तो हमें जो बैटरी कनेक्ट करनी है, इट इज इन सच अ वे कि पॉजिटिव टर्मिनल ऑफ द बैटरी इज कनेक्टेड विद एनोड एंड नेगेटिव टर्मिनल ऑफ द बैटरी इज कनेक्टेड विद कैथोड, राइट? पॉजिटिव टर्मिनल हमें कनेक्ट करना है एनोड के साथ और नेगेटिव टर्मिनल हमने करना है कैथोड के साथ. इज इट क्लियर? और यहां पे हमें की दे देते हैं which is we know कि सर्किट को ऑन ऑफ करने के लिए, राइट? नेक्स्ट इज यहां हम एक एमीटर दे देते हैं और ये एमीटर का क्या रोल होता है? एमीटर का रोल होता है यहाँ करंट मेजर करना. वी नो एमीटर क्या करता है? करंट मेजर करता है. तो हम ये करंट मेजर करेंगे और आप सोच थोड़ा बहुत अगर माइंड अप्लाई करें तो ये कौन सा करंट मेजर करेगा? फोटो करंट. जो भी हमने डिस्कस किया कि फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन, इलेक्ट्रॉन्स बाहर आएंगे तो वो करंट फॉर्म करेगा, वो करंट क्या होगा? फोटो करंट. वो फोटो करंट मेजर करने के लिए बेसिकली हम यहाँ पे ये लगा रहे हैं, राइट? नाउ लेट्स सी अब क्या होता है. यहाँ पे एक हम वोल्ट मीटर लगा देते हैं बेसिकली टू मेजर पोटेंशियल. नाउ अब देखिए यहाँ पे सपोज की मैंने क्लोज की, राइट? सर्किट कंप्लीट हुआ और यहां से लाइट एनर्जी इंसिडेंट हुई और ये इलेक्ट्रॉन बाहर आया, राइट? इलेक्ट्रॉन बाहर आया. अब देखिए यहां तक हमारे को फिनोमेना क्लियर था कि जब लाइट फॉल हुई इलेक्ट्रॉन बाहर आएगा, लाइट फॉल हुई इलेक्ट्रॉन बाहर आएगा. फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट यही है कि यहां पे लाइट इंसिडेंट हो रही है और इलेक्ट्रॉन बाहर आ रहा है. बट अब आप सोच सकते थे कि सर यहां से इलेक्ट्रॉन तो बाहर आया, वो आगे क्यों मूव किया, राइट? ये आप सोच सकते थे कि ठीक है यहां तक फिनोमेना क्लियर था कि लाइट यहां से इंसिडेंट हुई, वो लाइट इस इलेक्ट्रॉन ने एब्जॉर्ब की, वो एब्जॉर्ब करके इलेक्ट्रॉन जंप करके बाहर आ गया मेटल सरफेस से. बट हाउ इज इट पॉसिबल कि ये इधर मूव करने लग गया?
वेल द रीजन इज, अगर आप ध्यान से देखें, मैंने आपको कहा था ये बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल आपको कहां कनेक्ट करना है, एनोड पे। अगर पॉजिटिव टर्मिनल आप एनोड पे कनेक्ट करेंगे, दैट मींस एनोड इज एट पॉजिटिव पोटेंशियल, और बिकॉज ये एनोड आपका पॉजिटिव पोटेंशियल पे है, व्हाट इट विल डू, इट विल अट्रैक्ट दीज इलेक्ट्रॉन्स। तो यहां से जो इलेक्ट्रॉन बाहर आएगा, राइट, ये इलेक्ट्रॉन, इस इलेक्ट्रॉन को ये पॉजिटिव टर्मिनल, ये पॉजिटिव पोटेंशियल जो एनोड पे है, ये क्या करेगा, अट्रैक्ट करेगा। और बिकॉज ये इनको अट्रैक्ट करे तो ये सभी कहां मूव करेंगे, आगे की डायरेक्शन में, टुवर्ड्स एनोड ये मूव करना स्टार्ट कर देंगे। समझ आया कि जब इंसिडेंट हुई लाइट, इलेक्ट्रॉन जंप करके मेटल से बाहर आ गया, इसके बाद ये एनोड जो पॉजिटिव पोटेंशियल पे है, इन इलेक्ट्रॉन्स को क्या कर लेगा, अट्रैक्ट। और जब इनको अट्रैक्ट कर लेगा तो ये कहां चले जाएंगे, इस एनोड के ऊपर आ जाएंगे सभी इलेक्ट्रॉन्स, राइट। ये सभी इलेक्ट्रॉन्स कहां आ जाएंगे, एनोड के ऊपर। और ध्यान से देखिए, अगर एनोड के ऊपर आ गए तो ये सर्किट तो कंप्लीट हो गया। तो क्या बन जाएगा, फोटो करंट। तो ये जो हमारा एमीटर हमने यूज किया है, ये एक रीडिंग शो करेगा, राइट, विच रिप्रेजेंट्स कि यहां पे हमारे पास फोटो करंट प्रोड्यूस हो गया है, राइट। इज इट क्लियर, जो हमने एक्सपेरिमेंटल सेटअप यूज किया, राइट। तो एक बार इसको दोबारा देखते हैं। सी, अब देखिए, यहां से लाइट इंसिडेंट हुई, इलेक्ट्रॉन बाहर गया, राइट। लाइट इंसिडेंट हुई, इलेक्ट्रॉन बाहर गया, और ऐसा बहुत सारे इलेक्ट्रॉन हो रहे होंगे। एक इलेक्ट्रॉन तो होगा नहीं, क्योंकि हम लाइट इंसिडेंट करें, लाइट में क्या बहुत सारे फोटॉन्स हैं। अब वो बहुत सारे फोटॉन्स बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स एब्जॉर्ब कर रहे होंगे, तो बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स बाहर जंप कर रहे होंगे, और वो बाहर जंप करके ये जो एनोड है, ये सबको अट्रैक्ट कर लेगा। अट्रैक्ट कर लेगा तो सभी इलेक्ट्रॉन्स आगे मूव कर जाएंगे, और जब सभी इलेक्ट्रॉन्स आगे मूव कर गए तो क्या बन गया, फोटो करंट। इज इट क्लियर? सो ये था हमारा एक्सपेरिमेंटल सेटअप ऑफ फोटो इलेक्ट्रिक करंट और फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट रादर। हमने देखा कि कैसे फोटो करंट प्रोड्यूस होता है, हमने बेसिक फिनोमेना समझा फोटो एमिशन का, राइट। सो ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इससे आपके देखिए यहां दो चीजें हो रही हैं, आपका फिजिक्स का एक टॉपिक वो तैयार हो रहा है, प्लस आपकी केमिस्ट्री की रिवीजन भी हो रही है। सो टेक दिस टॉपिक्स वेरी केयरफुली, वेरी सीरियसली, राइट। विद दिस नोट आई एंड अप, and in our next session we will meet and we will discuss some more interesting topics. Till then, keep learning and keep sharing. Thank you.